फ़ैन में ये कैपेसिटर ना लगाएँ, ये कैपेसिटर ना लगाएँ, ये कैपेसिटर ना लगाएँ और ये कैपेसिटर हरगिज़ ना लगाएँ। बिजली की बचत करें और अपने पंखे की लाइफ़ बढ़ाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रेंड, क्या हालत तमाम दोस्त खैरियत से हैं? मैं हूँ आपका दोस्त आसिफ सैन। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आसिफ इलेक्ट्रिकल। फ्रेंड, इस बात का हर एक को इल्म है कि एसी फ़ैन में कैपेसिटर जो है ज़रूर लगता है। अगर मैं ये कहूँ कि एसी फ़ैन में अगर आप कैपेसिटर ये वाला लगाएँगे तो आपका फ़ैन जल जाएगा, ख़राब हो जाएगा, आपको बिजली का बिल ज़्यादा आएगा, तो आप मेरी ये बात सुनकर ज़रूर परेशान हो जाएँगे। जी हाँ फ्रेंड, अगर आप अपने पंखे में ये वाला कैपेसिटर या ये वाला कैपेसिटर या ये वाला कैपेसिटर या ये वाला कैपेसिटर लगाएँगे तो आपके पंखे की वाइंडिंग हीट हो जाएगी, आपका पंखे की लाइफ़ कम हो जाएगी और आपको बिजली का बिल भी ज़्यादा आएगा। कौन-सा कैपेसिटर पंखे में नहीं लगाना है, कौन-सा कैपेसिटर पंखे में लगाना है और किस कैपेसिटर लगाने से बिजली का बिल कम आएगा, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा। फ्रेंड, आपके सामने आपको कुछ कैपेसिटर नज़र आ रहे हैं। देखने में ये एक जैसे हैं, साइज़ इनका एक जैसा है, मगर इनकी वैल्यू और इनकी कैपेसिटी जो है वो अलग-अलग है। इनकी वैल्यू, इनकी कैपेसिटी, कौन-सा कैपेसिटर किस पंखे को लगेगा, आज हमने इस बात को समझना है। अमूमन इस तरह होता है कि हमारा जब सीलिंग फ़ैन चलना बंद हो जाए या उसकी स्पीड स्लो हो जाए तो हम किसी भी इलेक्ट्रिक शॉप पे जाते हैं, उससे कहते हैं सीलिंग फ़ैन का कैपेसिटर दे दो, तो वो हमें 3.5 का जो है कैपेसिटर दे देता है। ना वो हमारे से कैपेसिटी का पूछता है और ना हमें कैपेसिटी का इल्म होता है कि हमने कौन सी कैपेसिटी का कैपेसिटर लगाना है। हम कैपेसिटर लेके आते हैं और लगाते हैं और हमारा पंखा चलना शुरू हो जाता है और हमारी बल्ले-बल्ले जो है वो हो जाती है। क्योंकि हमारा पंखा चलना शुरू हो गया और जो हमने पैसे बाहर किसी समझदार इलेक्ट्रीशियन को देने थे, वो पैसे बच गए। यहाँ पर हमने एक बहुत बड़ी गलती ये की कि हमने कंपनी के हिसाब से, जो कंपनी ने जिस वैल्यू का कैपेसिटर पंखे को लगाया, उस वैल्यू का कैपेसिटर पंखे में नहीं लगाया। जितने भी आप सीलिंग फ़ैन चेक करेंगे जो आपने कभी मरम्मत ना किए हों, तो उसमें जो वैल्यू निकलती है कैपेसिटर की वो 2.5 की निकलती है, चाहे वो डिज़ाइनिंग वाले सीलिंग फ़ैन हों या सादे सीलिंग फ़ैन हों आम। आपने कैपेसिटर चेंज कर लिया, आपका पंखा चल गया, मगर इस तरह का कैपेसिटर लगाना, इस गलत वैल्यू का कैपेसिटर लगाना आपके पंखे के लिए भी नुकसानदेह है और आपके बिजली के बिलों के लिए भी नुकसानदेह है। क्योंकि आपने पंखे की वाइंडिंग उसके कुलिये के हिसाब से कैपेसिटर नहीं लगाया। जहाँ पर आपने 2.5 का कैपेसिटर लगाना था, आपने बड़ी वैल्यू का कैपेसिटर लगा दिया। आपके पंखे की स्पीड तो बढ़ जाएगी मगर आपके पंखे की वाइंडिंग हीट हो जाएगी। पंखे की लाइफ कम हो जाएगी और जल्दी जल जाने का खतरा होगा और यही एक बहुत बड़ी वजह बनती है बिजली का बिल ज़्यादा आने की। क्योंकि बड़ी वैल्यू का कैपेसिटर लगाने से आपके पंखे के वाट और एम्पेयर दोनों में फ़र्क पड़ता है, दोनों चीज़ें बढ़ जाती हैं। इसी तरह हम दूसरे फ़ैन के साथ, रजिस्टर फ़ैन के साथ भी यही करते हैं कि जो सी वैल्यू का कैपेसिटर कंपनी ने लगाया उस हिसाब से हमने कैपेसिटर नहीं लगाया। 3.5 या 4.5 हमें जो मिला हमने वो लगा दिया। रजिस्टर फ़ैन में कंपनी कोर के हिसाब से, इसकी वेल्डिंग के हिसाब से कैपेसिटर लगाती है। अगर जो कोर छोटी है तो 3.5, अगर बड़ी कोर हो तो 4.5। हम पहले इसकी वैल्यू नहीं चेक करते हैं कि कंपनी ने कौन सी वैल्यू का कैपेसिटर इसके अंदर लगाया। 5.5 आया, 6.5 आया, 7.5 आया, जो सा कैपेसिटर हाथ में आया हमने लगा दिया। फिर हम कहते हैं कि हमारा जो पंखा है बहुत ज़्यादा बिजली इस्तेमाल कर रहा है, ये तो एक पंखा 4 पंखे के बराबर बिजली इस्तेमाल कर रहा है। कई दफ़ा ऐसा होता है कि कंपनी जो है किसी भी फ़ैन में बड़ी कैपेसिटी का कैपेसिटर लगा देती है, मगर कैपेसिटर के सेंटर में, दोनों कैपेसिटर के पॉइंटों के सेंटर में एक रजिस्टर लगा देती है, जिसकी वजह से कैपेसिटर की वैल्यू, करंट की वैल्यू कम हो जाती है। कैपेसिटर तो हम बड़ी कैपेसिटी का लगा देते हैं जो कंपनी ने लगाया, मगर उसके अंदर जो रजिस्टर लगी थी हम उसको नोट नहीं करते हैं, उसे हम उसी तरह निकाल कर फेंक देते हैं और कैपेसिटर बड़ी कैपेसिटी का लगा देते हैं। और ये हमारी दूसरी बहुत बड़ी गलती होती है। एक तो हमने बड़ी कैपेसिटी का कैपेसिटर लगा दिया, दूसरा हमने इसमें रजिस्टर भी नहीं लगाई, तो इससे हमारे बिजली का बिल भी ज़्यादा आएगा, हमारे पंखे की वाइंडिंग भी जल्दी हीट होके जल जाएगी। क्योंकि रजिस्टर लगाने से कैपेसिटर की वैल्यू कम हो जाती है जो हमने निकाल कर फेंक दी। जब भी हम किसी भी सीलिंग फ़ैन, रजिस्टर फ़ैन, वॉल फ़ैन या कोई भी फ़ैन का कैपेसिटर चेंज कर रहे हो, अगर उसके सेंटर में कोई भी रजिस्टर लगी हो, तो हमें चाहिए कि वो रजिस्टर दोबारा न्यू कैपेसिटर लें उसी वैल्यू का, उसके सेंटर में वही रजिस्टर दोबारा लगा दें। रजिस्टर लगाने से कैपेसिटर की वैल्यू पुराने कैपेसिटर के बराबर हो जाएगी और आपका सीलिंग फ़ैन या रजिस्टर फ़ैन हीट नहीं होगा, जलेगा नहीं जल्दी और उसकी लाइफ बढ़ जाएगी और बिजली का बिल भी कम आएगा। तो फ्रेंड, लास्ट में मेरी आपने ये बात लाज़मी याद रखनी है, सीलिंग फ़ैन हो, रजिस्टर फ़ैन हो, वॉल फ़ैन या कोई भी फ़ैन हो या वॉशिंग मशीन या ड्राई मशीन, कोई भी मशीन हो, तो आपने सबसे पहले उसका कैपेसिटर चेक करना है कि कौन सी वैल्यू का कैपेसिटर इसमें लगा हुआ है। तो आपने वही वैल्यू का कैपेसिटर ला के, वही कैपेसिटी का कैपेसिटर ला के दोबारा आपने इसमें लगाना है।
अपनी तरफ से कोई भी वैल्यू का कैपेसिटर छोटा या बड़ा नहीं लगाना है। इससे आपका बिजली का बिल भी कम आएगा, आपकी वो चीज़ जो आपने जिसका कैपेसिटर चेंज किया उसकी लाइफ भी बढ़ जाएगी और स्पीड कम और तेज़ का इशू भी नहीं होगा। तो फ्रेंड उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाजमी लाइक और शेयर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके जाएँ। तो फ्रेंड इसके साथ ही अपने दोस्त अपने भाई आसिफ सर को इजाज़त दें। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। जब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।